हेलो दोस्तों, इससे पहले आप हमारे वीडियो में देखेंगे 400 का ट्रे मारे थे। आज 150 का ट्रे मारना है। चलिए दिखाते हैं आप लोग को कहाँ मारेंगे। पूरा बीम जो देख रहे हैं वहाँ तक रहेगा, देखते रहिए वीडियो। ये है ट्रे। ट्रे लग गया है। इधर एक्सटेंड भी मारे हैं, इधर से निकल के इधर आया है। इधर से रूम में गया है, यहाँ एंडिंग है, यहीं ड्रॉप करेंगे और यहाँ से वहाँ तक गया है। ये इधर जाके एंडिंग हो गया।